हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत ही बढ़िया और मस्त होंगे। आप लोग सोच रहे होंगे कि आज रातों रात वीडियो बना रहे हैं और बोल रहे हैं कि गुड मॉर्निंग। तो ऐसा नहीं है, सुबह की बज रहे हैं 3:30। तो मैं 3 बजे उठ के गाड़ी को किया था स्टार्ट। और हमारे मैकेनिक वालों को भी मैंने कॉल किया था कि उठ जाइए, रेडी हो जाइए, अभी चलना है। अभी हम जाने वाले हैं DBO की तरफ। आज हमारे सफ़र होने वाला है बहुत ही लंबा, 7-8 घंटे का रास्ता होने वाला है। इसलिए हम 4 बजे सुबह निकलने की कोशिश करते हैं। अभी जितनी जल्दी जाएगा उतने जल्दी हम उधर को पहुँच जाएंगे। तो मैंने मैकेनिक को भी वो कॉल किया हुआ था, वो लोग भी रेडी हो रहे हैं। तो ये लोग भी रेडी हो गए हैं, तो हम निकलते हैं थोड़ी देर बाद। तो बने रहें हमारे साथ। अभी हम पहुंच गए हैं सक्ती। बर्फ गिरने भी स्टार्ट हो चुके हैं। तो गैस अभी हम चंगला पहुंचने वाला है। देख सकते हो ऊपर जाते जाते इतना सारा बर्फ गिरा हुआ है। चंगला पहुंच के देखते हैं उधर से उतरते समय चढ़ लगाना पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा। हम पहुंच गए भाई दुर्बुक, देख सकते हो। देख सकते हो बिल्कुल सूखा पड़ा हुआ है। कहीं जगह बर्फ पड़ता है, कहीं जगह बिल्कुल साफ है, कहीं जगह मौसम खराब है बस। हाँ, DBO के साइड फिर बर्फ पड़ी होगी। तो फाइनल यहाँ पहुँच गए। तो आप लोगों ने देखा यहाँ पे तो बिल्कुल बर्फ़ गिरा नहीं है। ऊपर चांगला टॉप में कितना बर्फ़ पड़ रहा था आप लोगों ने भी देखा। तो आगे भी देखते हैं क्या होते हैं। मेरे ख्याल से आगे थोड़ा बहुत होंगे, बाकी DBO के साइड पता नहीं क्या होगा। हो गए चाय शाय पी के हम निकल चुके हैं यहाँ से, शाहौक से। तो हमारे मैकेनिक लोगों को भी देखो नींद से जाग गया अभी सोए हुए थे अभी तक। अभी आगे जाएंगे अब 120 तक, फिर देखेंगे, कॉल करेंगे। उसके बाद ड्राइवर से कन्फर्म करेंगे आगे बर्फ़ कितनी है, क्या है, मौसम कैसा है, फिर हम आगे जाएंगे। तो गाइज हमारे पास 2 गाड़ियाँ हैं, इसलिए हम सुबह निकले हुए हैं 4 बजे। और 4 बजे से चले हुए हैं। अब देखते हैं आगे क्या होता है, मौसम कैसा है। बने रहे हमारे साथ और ले सफर का मजा। आप लोगों ने अपना नाम नहीं बताया। लक्की बालकराम, आई एम मैकेनिक बालकराम। तो इसका नाम है लक्की, जो कि इलेक्ट्रिशियन का काम करता है। और इसका नाम है बालाग्राम, जो कि मैकेनिक का काम करता है ना। तो हम अभी शाहौक से जा रहे हैं। देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा बहुत बर्फ पड़ा हुआ है, बाकी रोड तो साफ है बिल्कुल। आगे को नहीं होना चाहिए, बस आगे भी ऐसे ही साफ होना चाहिए, तब जाके हम टाइम से पहुंच जाएंगे। क्यों? हाँ सही में। तो बने रहे एंड तक हमारे साथ। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, एंड तक ज़रूर देखना। अरे गाइस कहाँ फंस गए। आराम से आराम से। गैस अभी हम पहुंच गए गलवन 120। यहाँ पे गाड़ी था, वो आते समय बनाएंगे। अभी जाएंगे सीधा DBO की तरफ। मौसम ठीक हो गया है, मौसम भी बिल्कुल मस्त हो चुके हैं, मौसम भी साफ़ है। यहाँ का रास्ता भी बिल्कुल साफ़ ही था, देख सकते हो। यहाँ से बस सिर्फ आर्मियाँ ही देखेंगे बस। ये गलवान घाटी अपने आदमी की गलवान। गैस फाइनली हम पहुंच गए हैं यहाँ पे मुरगू में। तो ये जो है ख़राब है। तो इस गाड़ी में प्रॉब्लम आया हुआ है कि इसकी
रोपर जो है वो टूटा हुआ है। इसको चेंज करना है, ये रबर टूटी हुई है। कौन सी? पिस्टन की रबर। हाँ, बीच वाला, बीच में से एक टूटा हुआ है। सब कोई खोल खाल के रखा हुआ है पहले से। हाँ, वो काला जो बोल रहा था कि चाबी कवर खोल हाँ, तो मालूम पड़ जाए कौन सी चीज टूटी है, कौन सा नुकसान। हाँ। फिर चाबी कवर खोल के वीडियो कॉल किया उनको, माँ जे टूटा हुआ। आउटलेट की टूटी हुई है। तो फिर उस हिसाब से सामान भेजे ना, माँ तो निकले कुछ और सामान किसी और का भेज दें। नहीं, सही बात है उस्ताद जी। बात तो सही है। वहाँ गाड़ी गारंटी में कहता यार मैं तेरे बैठा, फिर क्यों टेंशन ले रहा तू खोल। नहीं, अगर एक बार बोल दिया उन्होंने ना, हाँ तो गारंटी कराना उनका काम है। अब यहाँ पे ऐसा है कि बहुत लंबा रूट है, हाँ आने जाने में वही दिक्कत है ना। अगर चीटी का नुक्स नहीं निकलता, नुक्स कोई और निकलता, आप इसका सामान ले आते, हाँ, वो बोलते इसलिए प्रॉब्लम हो जाएगी। बोलते तो खोल, कोई बात नहीं, हम इधर बैठे हैं। इसके बाद वीडियो कॉल पे दिखाया अभी। हाँ, फिर मैंने वो गैरेज से सामान लाया। हम्म, वो गैरेज के जो मिस्त्री है ना, उसको रिक्वेस्ट की थी। हाँ। और बोल उसने साहब से परमिशन मांगी, साहब नहीं माना। साहब बोलता सिविल गाड़ी का काम करते अगर किसी ने फोटो खींच ली, बोलता तू भी जाएगा मैं भी जाएगा। सही बात है। प्राइवेट गाड़ी का काम नहीं कर सकते। और सरकारी सही। गैरेज तो बहुत बड़ा है। नहीं, नहीं, ये देखो सामने हाँ हाँ। सरकार ले लेने का सामान ही है टाटा का। अब जंबर के नीचे आग भी लगा जाए, बेटा यहाँ से दिख नहीं रहा है। जंबर के नीचे गैस लगा हुआ है ताकि ये गर्म हो जाए। जब तक ऊपर का बन जाए तब तक नीचे से वो तेल भी गर्म हो जाएगा। तो यहाँ का नज़ारा कुछ इस तरह के है। ठंड है बहुत ज़्यादा, उतना भी नहीं है अभी तो। ठंड है काफ़ी ठीक ठाक है, पर बर्फ़ तो कहीं दिख ही नहीं रहा। देख सकते हो बिल्कुल साफ़ है। मौसम थोड़ा ख़राब है, थोड़ा ठीक है बस। तो अभी फिट कर रहा है, तो फिट करने के बाद हम देखते हैं आधा घंटा या 1 घंटे में तो हो ही जाएंगे। तब तक हम रेस्ट कर लेंगे, फिर मिलते हैं जाते समय आप लोगों से। तो बस गाड़ी हो गया ठीक है, वहाँ तक आ गया है। वहाँ से अभी हम हैं 120, तो मुर्गू से हम आ गए हैं वापस। जो पहले वाला गाड़ी बना रहेगा वो बन के चला भी गया। अभी तो शायद दुर्गुक पहुंच गए होंगे, पहुंचने वाले होंगे। लगभग 1 घंटा हो गया यहाँ से गए हुए। तो हमारे मैकेनिक लोग लगे हुए हैं, काम कर रहे हैं। लेकिन ठंड भी है बहुत ख़तरनाक वाली, देख सकते हो मौसम भी अब बिगड़ना शुरू हो गया है। जब ये बन जाएगा, कब तक बनेगा तो वो पता नहीं है। जब बनेगा इसके बाद देखेंगे क्या होता है। वो देख सकते हो पहाड़ों के ऊपर बर्फ पड़ रही है। ये देख ऊपर वाले पहाड़ों को, वहाँ पे बर्फ लग रहा है, पड़ रही होगी शायद, देख सकते हो। खाना कैसा लगा? 250 का प्लेट। इधर देखो खाना कैसा है? अच्छा है, पापी पेट का सवाल है। तब तो ठीक है, लेकिन 10 बजे कहीं मिलता नहीं है इतने इस टाइम पे। जो मिल रहा है वो खा लो। जो मिल रहा है वो ठीक है, वैसे भी ठीक है, पर थोड़ा बहुत महंगा है बस, है ना बालकू? सही बात है। देख सकते हो कि जैसे खाना खा के हम बाहर को आया, वैसे बराबरी फिर से चालू। हम क्या खाना बात खाते है। समय क्या था, अभी क्या हुआ है देख। फंस गए बर्फ में और हमारे ड्राइवर साहब चेन लगा रहे हैं। और यहाँ पे देखो हमारे लकी भाई राइट पकड़े हुए खड़े हुए हैं। और ये देखिए यहाँ पे स्पेस हो चुका है सारा। इधर देखिए सब कुछ देखिए भाई, देखिए। और हमारी गाड़ी खड़ चुकी है टक्कर पे। हमारे ड्राइवर साहब ने बहुत कोशिश की निकलने की, निकल नहीं पा रही थी।
इसलिए हमें चेन लगानी पड़ी। फाइनली हम पहुंच गए हैं जंगला टॉप पे। अभी बज चुके हैं टाइम 11:30। तो देख सकते हो यहाँ पर भी बर्फबारी बहुत ज़्यादा पड़ रहा है, इसलिए मैंने वहाँ से वीडियो नहीं बनाई है। तभी मैंने बोला भी था, देख सकते हो अभी बर्फ़ बहुत ज़्यादा पड़ रहा है यहाँ पे, कितना ज़्यादा हो चुके हैं देख सकते हो। वो मैंने नीचे से चेन लगा के आया था, देख सकते हो, क्योंकि नीचे मेरे को बहुत स्लिप किया है, इसलिए मैंने चेन लगा दिया दोनों टायरों को। इसके बाद मैं चल पड़ा तो बिल्कुल ही ठीक था। तो बहुत बर्फबारी भी है, ठंड भी है बहुत ख़तरनाक वाला। तो आई आप लोगों को ये वीडियो भी पसंद आया होगा। आज का वीडियो भी इसी पे एंड करते हैं, नहीं तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मैं मिलता हूँ अगले नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को बाय बाय।